जानकारी लेके काम करोगे तो चाइल्ड पीसीबी उड़ता नहीं है, ठीक है। एक केस होता है जो बिजली कड़कता है, अगर बिजली गिरता है तो चाइल्ड पीसीबी ख़राब होता है। ये एक्चुअली ये जो खोल के रखा हूँ ये बिजली के चलते हुआ है, चाइल्ड पीसीबी का प्रॉब्लम है। चाइल्ड पीसीबी ख़राब हो गया तो आप लोग बाईपास करके भी चला सकते हो, जैसे एक्जूम चार्जर होता है। और एक बात है, इसके अंदर कैसे काम करता है, इसके अंदर एक माइक्रो कंट्रोलर लगा होता है। ये माइक्रो कंट्रोलर में एक फार्मवेयर डाला रहता है, टेक्निकल टर्म है, नहीं तो अब नॉर्मल जो हम लोग जो टेक्नीशियन बोलता है सॉफ्टवेयर है। तो ये फार्मवेयर है, इसको भी हम लोग कर सकते हैं, मतलब इसको कोडिंग कर सकते हैं, ऐसे कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ये हम डिप्लोमा या बीटेक में। हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल शांतरा इलेक्ट्रिकल हब। फ्रेंड आज एक डिफरेंट टॉपिक लेके आया हूँ। आप देख सकते हो ये मेरे पास पीसीबी पड़ा हुआ है, ये सारे माइक्रोटेक का ही चार्जर है। फ्रेंड मैं माइक्रोटेक का चार्जर का आज कैसे रिपेयर करना है, क्या करना है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। फ्रेंड माइक्रोटेक में ये जो चाइल्ड पीसीबी लगा रहता है, चाइल्ड पीसीबी है, चाइल्ड पीसीबी को छोड़ के बाकी सारे आपका रिपेयर हो जाता है। चाइल्ड पीसीबी को छोड़ के बाकी 100% रिपेयर होता है, कहीं पे भी कुछ प्रॉब्लम होगा तो रिपेयर हो जाएगा। चाइल्ड पीसीबी को छोड़ के चाइल्ड पीसीबी के बारे में बाद में डिस्कस कर रहे हैं। आप देख सकते हो उसका स्कीमेट्रिक भी मेरे पास पड़ा हुआ है, इधर आप देख सकते हो, इधर दिखाइए। जो जो कंपनी नेम है शांतरा इलेक्ट्रिकल हब। ड्राइंग भाई मैं विश्वजीत छात्रा हूँ, ड्राइंग किया हूँ इसको। और इसका जो लास्ट अपडेट मैं बनाया वो 26/2024 माइक्रोटेक है, ये मेरा लोगो है, मैं खुद से डिज़ाइन किया उसको, मतलब कॉपी किया है, तो डिज़ाइन तो मैंने नहीं किया, कॉपी किया हूँ। तो इसका रिपेयर हो जाता है, मतलब आप लोग जो सोचते हो रिपेयर नहीं हो पाएगा, आप कंपनी से लेते हो, ऐसे कोई बात नहीं। इसका एक आईसी लगा होता है, इसको ग्रीन मोड PWM आईसी होता है। तो ये आईसी आप लोगों को शायद मिलता नहीं, मेरे पास फ़िलहाल तो चाइना से मैं ऑर्डर दिया हूँ, आ जाएगा, आप लोग मेरे से ले सकते हो। बहुत चीप रेट में मैं आप लोगों को दे दूँगा। मार्केट में तो 250 रुपया, कोई 200 रुपया, कोई सिर्फ ऐसे ले रहा है। तो मेरा वेस्ट बंगाल में जहाँ से मैं ख़रीदा था पहले दिन, वो 250 रुपया करके ले आया, तो छोड़ दीजिए। मैं उसके बाद कॉन्टैक्ट लगाया, 200 रुपया लिया, तो मेरे से बहुत चिप में आप लोगों को मिल जाएगा। अगर आ रहा है, मतलब ऑर्डर तो दे दिया, आ जाएगा मेरे पास। बाकी जो बात है आपका ये चाइल्ड पीसीबी के बारे में, क्योंकि आप लोग सोच रहे हो सर ये तो रिपेयर कर लेंगे, अगर चाइल्ड पीसीबी में प्रॉब्लम होगा क्या करूँगा। फिलहाल जो है चाइल्ड पीसीबी, देखिए अगर आप लोग जानकारी लेके काम करोगे तो चाइल्ड पीसीबी उड़ता नहीं है, ठीक है। एक केस होता है जो बिजली कड़कता है, अगर बिजली गिरता है तो चाइल्ड पीसीबी ख़राब होता है। ये एक्चुअली ये जो खोल के रखा हूँ ये बिजली के चलते हुआ है, चाइल्ड पीसीबी का प्रॉब्लम है। चाइल्ड पीसीबी ख़राब हो गया तो आप लोग बाईपास करके भी चला सकते हो, जैसे एक्जूम चार्जर होता है। और एक बात है, इसके अंदर कैसे काम करता है, इसके अंदर एक माइक्रो कंट्रोलर लगा होता है। ये माइक्रो कंट्रोलर में एक फार्मवेयर डाला रहता है, टेक्निकल टर्म है, नहीं तो अब नॉर्मल जो हम लोग जो टेक्नीशियन बोलता है सॉफ्टवेयर है। तो ये फार्मवेयर है, इसको भी हम लोग कर सकते हैं, मतलब इसको कोडिंग कर सकते हैं, ऐसे कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ये हम डिप्लोमा या बीटेक में एम्बेडेड सी पढ़ाई गया था। माइक्रो प्रोसेसर 8085 हम लोग पढ़ के आए थे ना सारे, तो वो पूरा अभी तो प्रैक्टिस नहीं किया था, लेकिन जो लग रहा है इसको प्रैक्टिस में आना पड़ेगा, और इसको बना भी सकता हूँ। मैं कंपनी का काम में बिजी रहता हूँ, नहीं तो इसको बारे में देख रहा हूँ, अगर कहीं से जुगाड़ कर पाऊँगा तो अलग बात है, नहीं हो रहा है तो मैं इसको कोडिंग करूँगा आप लोगों के लिए। ऐसा कोशिश कर रहा हूँ 200-250 रुपया में आप लोगों को मिल जाए। और मेरा जो कॉलेज फ्रेंड था जो अभी चाइना में है, उन लोगों से बातचीत किया था, वो बोल रहे फ्रेंड्स पीसीबी नहीं तो कहीं से जुगाड़ टुगाड़ हो जाएगा, लेकिन वो तो मोनोपोली है। सच बात है, मोनोपोली है, माइक्रोटेक खुद का मोनोपोली रखा है, उसका फार्मर किसी को क्यों देगा, तो मैं क्यों देगा, माइक्रोटेक क्यों देगा, तो देख रहा हूँ। बाकी जो है फ्रेंड, सबसे पहले आप जानकारी लो कैसे सिस्टम काम करता है, उसके बाद काम करो, नहीं तो आपको लॉसेस चांस बढ़ जाएगा। इसके अंदर जो मॉसफेट लगा है, इसमें तीनों मॉसफेट है, एक शॉर्टकी डायोड लगाता है, इसमें एक PFC सर्किट है। PFC सर्किट पावर फैक्टर करेक्शन उसका फुल फॉर्म होता है। पावर फैक्टर करेक्शन कैसे करते हैं, उसके बाद आप लोग बोलते हो
इस जगह मतलब आप लोग तो काम किए हो, देखो इस जगह में 375 372 वोल्टेज होता है। लाइन का इनपुट वोल्टेज होता है 230 वोल्ट या 240 वोल्ट। तो उसका जो पीक टू पीक कैलकुलेशन करने के लिए √2 दे के गुण करेंगे तो 370 वोल्ट नहीं आएगा 230 का। तो इधर कैसे बढ़ता है, पीएफसी सर्किट कैसे काम करवाता है, कैसे इस जगह में स्टेप अप बूस्टिंग करता है, ये सारे चीज़ जानना पड़ेगा। उसके बाद आपको ये सारे जानना पड़ेगा कब पीएफसी को एक्टिवेट करवाता है, कब पीडब्ल्यूएम को एक्टिवेट करवाता है। ये कॉम्बो आईसी है। उसके आईसी में कौन सा जगह में कहाँ से ये सारे रेजिस्टेंस क्यों लगा है, कौन सा स्टार्टअप है, क्या है, जानना पड़ेगा। उसके बाद इधर से करंट देखिए कैसे कैलकुलेशन करके इधर ऑपएम्प को इधर से ड्यूटी साइकिल को एडजस्ट करवा के इधर करंट आउटपुट दे रहा है, जानना पड़ेगा। फिर मेरे से आप लोग ये सीख पाओगे मेरे साथ जब जुड़े रहोगे। विदाउट बैटरी इसको कैसे टेस्ट करना है, जैसे आप लोग को मैं एक चीज़ दिखा रहा हूँ, आप लोग दिखा दीजिए। मैं R&D करता हूँ ना, ये जो हीटर कॉयल है इससे मैं करता हूँ टेस्टिंग, ठीक है। हीटर कॉयल से टेस्टिंग करके सारे कर सकता हूँ। तो ये माइक्रोटेक हो गया। अभी आ रहा है जो मार्केट में चल रहा है, मैं देख रहा हूँ ईस्टमैन है। ईस्टमैन का जो हॉट सेक्शन है आप देख सकते हो, हॉट सेक्शन इसको बोलते हैं, हॉट सेक्शन। हॉट सेक्शन ईस्टमैन का वो सेम है। अब ईस्ट माइक्रोटेक समझ लोगे तो ईस्टमैन समझ लोगे। उसके बाद इधर कंट्रोल सेक्शन है। इसका जो माइक्रो कंट्रोलर दूसरा कंपनी का है, ईस्टमैन का पीक कंपनी का है। तो अगर उसका जो फंक्शन है आप जान लोगे। स्कीमेट एज पर मेरा स्कीमेट्रिक जैसे स्कीमेट्रिक करके रखा हूँ, इधर रेड मार्किंग करके रखा हूँ, इधर रेड मार्किंग करके रखा हूँ, ठीक है। ये जो रेड मार्किंग है इसका क्यों काम है, आप लोग एक चीज़ दिखाना चाहूँगा। 2 PCB में देख सकते हो इधर कुछ कंपोनेंट लगा नहीं है, इस जगह में कंपोनेंट लगा नहीं है, ठीक है। लेकिन इस जगह में इस PCB में देखिए कंपोनेंट लगा है। ये 2 N चैनल ट्रांजिस्टर लगा है। इधर भी PCB है, इसको खोल के रखा है। न्यू PCB में नहीं है, ये भी न्यू PCB है। तो इसका क्या फंक्शन है, इसलिए मैं मेरा जो ड्राइंग में जो लोग मेरे से मेरा स्टडी करता है उन लोगों के लिए मैं ऐसे सारे चुप बताता हूँ ये कैसे काम करता है। फ्रेंड मैं आप लोगों को एक बात बार बार बोलना चाह रहा हूँ, कोई भी चीज़ आए उसका स्कीमेटिक को स्टडी कीजिए, कैसे वो काम कर रहा है उसको पहले समझिए। उसके बाद आप लोगों को काम करने के लिए बहुत आसानी होगा। और स्कीमेटिक स्टडी करना वो प्रैक्टिस में लाइए, वो गुड प्रैक्टिस होता है। हम लोग सारे प्रैक्टिस करते हैं, धीरे धीरे हम लोगों का स्किल इम्प्रूव करते हैं। तो प्रैक्टिस करने के लिए, ऐसे गुड प्रैक्टिस के लिए आपको स्कीमेटिक स्टडी करना जानना चाहिए। तो ये हो गया। उसके बाद आपका जो माइक्रोटेक है, माइक्रोटेक आप लोग बोलते हैं ऐसे ऐसे करते हो, लेकिन उसका एक्चुअल में वर्किंग क्या है, कैसे स्टार्टअप होता है, कौन क्या करता है, कौन स्टार्टअप होता है, कौन क्या करता है, ये सारे चीज़ आपको जानना पड़ेगा। उसके बाद लिव गार्ड ना कुछ कंपनी का चार्जर भी आया है। तो ऐसे धीरे धीरे अगर मेरे पास आएगा तो मैं कर दूंगा। तो अगर आप लोगों के पास ऐसे कोई स्क्रैप PCB है बट ओरिजिनल, मतलब ओरिजिनल कंपोनेंट लगा है, चालू नहीं कर पा रहे हो, जैसे मेरे पास अभी फ़िलहाल ईस्टमैन, माइक्रोटेक, एक्जूम, ये तीनों का PCB है। मैं उसका स्कीमेटिक आधा कर लिया हूँ, बाकी फाइनल बाकी है। और बाकी ये तीनों कंपनी छोड़ के दूसरा कोई कंपनी का अगर लोगों के पास PCB है तो आप लोग मुझे कुरियर कर सकते हो। अगर मुझे कांटेक्ट कीजिए व्हाट्सएप में, मैं आप लोगों को मेरा अपना एड्रेस दे दूँगा, आप कुरियर कर सकते हो। मैं उसका स्कीमेटिक भी ऐसे बना दूँगा। और जो मेरे को PCB शेयर करता है डेफिनेटली उनको भी मैं कॉपी दे सकता हूँ। तो बस इतना तक इधर के लिए, बाकी कोई एक PCB को रिपेयर करके दे देता हूँ, अब दिखाता हूँ आप लोगों को। तो चलो शुरू करते हैं। डियर स्टूडेंट देखिए, ये जो PCB है इसमें थंडर इफेक्ट आया था, बच पड़ गया था, क्या बोलते लाइटिंग पड़ गया था, इसकी वजह से ख़राब हो गया था। तो मैं इसका एक्चुअली R&D कर लिया था, तो आप लोगों को थोड़ा बहुत शेयर कर दे रहा हूँ। इसका जो ब्रिज रेक्टिफायर है ये ख़राब हो गया था, ये नया डाल दिया हूँ। फिलहाल मैं इसको सीरीज में पावर दे रहा हूँ, दिया। आप लोग देख सकते हो ये डिस्प्ले नहीं है क्योंकि मैं इस जगह में बंद कर दिया हूँ। तो अभी इसको चालू करेंगे, देख लेते हैं इस जगह में 345 ऐसे आ रहा है, लेकिन इधर ज़्यादा होगा जब ये बढ़ेगा। तो इसका जो बेस कलेक्टर इमीटर है, इधर एक NPN ट्रांजिस्टर इमीटर में 19 वोल्ट आ रहा है, फिर इधर 19 वोल्ट आ रहा है, देख पा रहे हो 19 वोल्ट आ रहा है। जब स्विच शॉर्ट करेंगे तो बाकी आगे का प्रोसेस होगा। क्या आगे का प्रोसेस होगा, इसका VCC में सप्लाई जाएगा। फ्रेंड अभी इस कैपेसिटर में वोल्टेज है, मैंने स्विच बंद कर दिया, आप लोग देख पाओगे
ये वोल्टेज है, इसको डिस्चार्ज करना है। ऐसे 100 वाट का लैम्प देके करना। कभी भी डायरेक्ट मत कीजिए, उसमें कैपेसिटर खराब होगा। और क्या होगा, कैपेसिटर खराब होगा उसका मतलब इक्विपमेंट सेफ्टी है, और एक सेफ्टी होता है ह्यूमन सेफ्टी। जैसे मैं नाकेड हाथ में कर रहा हूँ, नहीं करना है तो ठीक है। प्रैक्टिकल में तो इतना भी पॉसिबल नहीं होता दुकान में, ठीक है, लेकिन जितना हो सके उतना ह्यूमन सेफ्टी, उतना इक्विपमेंट सेफ्टी लेके काम कीजिए। ये सारे गुड प्रैक्टिस है। अब इसको डिस्चार्ज कर दिया। अभी मैं इस जगह में इसको शॉर्ट कर दे रहा हूँ। मैं सोल्डर देके ऐसे लगा दे रहा हूँ। हो गया, लगा दिया। अभी लगाने के बाद मैं इसको पावर दूंगा। पावर दे रहा हूँ। अब इसका इस जगह में वोल्टेज चेक करूँगा कितना आ रहा है। देखिए 3 वोल्ट आ रहा है। इसको 20 के रेंज में जा रहा हूँ। 2.6 है यार, वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है। बाकी इस जगह में भी वोल्टेज है, इस जगह में देख लेता हूँ। इस जगह में भी आपका वोल्टेज ज़्यादा आएगा, या 24 आना चाहिए था। इस जगह में 15 वोल्ट ही गया, इधर 10 वोल्ट के आसपास आना चाहिए था। ये खराब है। तो क्या क्या चेक करेंगे, ठीक है। तो वोल्टेज डाउन है, तो 2 जगह में वोल्टेज डाउन था, ठीक है। मेरा हिसाब से 2 जगह में वोल्टेज डाउन था, इसलिए मैं इसको दूसरा तरह मेजर कर लूँगा। एक सिंपल चीज़ दिखा दे रहा हूँ। सारे इधर से आपका ये जो फॉल्ट आउटपुट है, ये फॉल्ट आउटपुट से ग्राउंड में मेजर कर लेता हूँ। देखिए इधर वैल्यू दे रहा है, ये फॉल्ट आउटपुट से इधर दे रहा है, ये वैल्यू दे रहा है। 2 साइड में वैल्यू दे रहा है, मतलब ये आईसी खराब है। और बाकी आपको ये भी देखना है, इसका इम्पीडेंस जो है ये भी बहुत हाई है, ठीक है। एक्चुअल में फॉल्ट आउटपुट जो पिन है वो खराब हो गया, ठीक है। इसका फॉल्ट आउटपुट पिन से वोल्टेज को ड्रॉप करवा दे रहा है। इस जगह का वोल्टेज इधर से घूम फिर के आता है, खराब हो गया। तो इसका आईसी को मैं ओपन करूँगा। मेरे पास अभी ब्लू वायर नहीं है, ज़्यादा काम नहीं करता हूँ, ब्लू वायर नहीं है मेरे पास। मैं जब घर में था तब ब्लू वायर था। अभी तो मैं दुकान बंद कर दिया हूँ, कंपनी का काम में ज़्यादा बिजी रहता हूँ। फ्रेंड वीडियो एंड तक देखिएगा, तो मैं कैसे खोलता हूँ आप देख लीजिए। ये आईसी के लिए, मतलब ये चार्जर रिपेयर करने के लिए ब्लू वायर की ज़रूरत भी नहीं है, मैं देख लिया हूँ। सर ये खोल देता हूँ। थोड़ा ध्यान में काम कीजिएगा, क्योंकि मैं सेकंड बार खोल लो, पहले बार में इसका ये नीचे ये लगा रहता है, एक पेस्ट किया रहता है ना, तो खोलना के टाइम में थोड़ा दिक्कत हो सकता है। क्या दिक्कत ना, आपका पीसीबी खराब हो सकता है, या ओवर हीटिंग, मतलब आप लोग हीट देते जा रहे हो, अब हीट देते जा रहे हो और पीसीबी नहीं उठा, मतलब आईसी नहीं उठा, पीसीबी में ख़राब हो जाएगा। तो ये चीज़ थोड़ा आप लोग को ध्यान देना, और कुछ नहीं, सिर्फ सेफ्टी है। ये आईसी खोलने के लिए सेफ्टी सिर्फ एक ही चीज़ है। आईसी खोलने से पहले इसको डिस्चार्ज करना है, ये पहला मैंडेटरी है। सेकंड है, आप जब हीट दे रहे हो थोड़ा सोच समझ के दीजिए, क्योंकि ये पीसीबी के साथ अटैच हुआ है। अगर ये ख़राब हो जाएगा तो हीट होकर पीसीबी फूल सकता है, सिंपल बात यही है। फिर मेरे पास एक नया आईसी है, सेम नंबर है, नया आईसी है 6805 PG। इसको मैं लगा रहा हूँ, इसका नॉच जो है मार्किंग है इधर है, इसको लगा दूंगा। एक्चुअली मैं, आप लोग बोलोगे सर नहीं आप तो ऐसे लगा के चेक कर लेते हो। देखिए मैं आप लोग 100% बोल सकता हूँ, मतलब 100% किसी ऐसे बोलना नहीं चाहिए, इसलिए 99% बोल सकता हूँ। आप वोल्टेज मेजर करके आप डिसाइड कर सकते हो आईसी ख़राब है कि नहीं। मैं जो स्कीमेटिक बना के रखा हूँ ना, उसमें सारे चेक पॉइंट लिखा हुआ है, आईसी का पिन में कितना वोल्टेज रहेगा, ऐसे लगा रहेगा। लगा के आप सब देख लीजिएगा, हाँ इसमें इतना वोल्टेज सर बोला था, इतना वोल्टेज होना चाहिए, नहीं है तो मतलब इस आईसी खराब है। मैं चालू नया
नया मशीन और पुराना खराब डैमेज में सारे कैसे फॉल्ट आता है, सारे मतलब उस स्कीमेटिक में उसका जो फॉल्ट फाइंडिंग का बारे में लिखा हूँ, इसमें लिख के रखा हूँ। थोड़ा देख के ये सारी चीज़ करना पड़ता है फ्रेंड, और कुछ नहीं। हो गया बस। एक कोन में एक डायगोनली लगा देना पड़ता है। उसके बाद आईसी का पिन देख लिया, जस्ट ऐसे सोल्डरिंग कर दे रहा हूँ और कुछ नहीं। क्योंकि मैं तो अभी देख लिया जहाँ मेरा आईसी का जो पिन है तो सही से बैठ गया। हो गया, इस साइड में हो गया। बाकी इस साइड में देखना है फ्रेंड। ये आईसी का दाम बहुत मार्केट में ले रहा है अभी, ठीक है, थोड़ा देख के लगाइएगा। मतलब लगाएगा मतलब ये जो सोल्डरिंग तक ठीक है, उसके बाद जब पावर सप्लाई देना है तो पहले आपको इस आईसी का प्रिंट ठीक से सोल्डरिंग हुआ या शॉर्ट सर्किट है कि नहीं, ये सारी चीज़ देखना पड़ेगा। मैं देख लिया हूँ। आप लोगों को कैमरा में इतना क्लियर नहीं भी आ सकता है क्योंकि मैं तो मोबाइल से शूट करता हूँ। ऐसे जो लोग प्रोफेशनल वीडियो करता है उन लोगों का तो अलग अलग सेटअप रहता है। मैं इसके लिए क्लीनर यूज नहीं करता हूँ, मैं नॉर्मल थिनर यूज करता हूँ। ठीक, ये लग गया है, ये लग गया है, ये लग गया है। हाँ, अभी वोल्टेज चेक करूँगा, इसको सीरीज में लगाऊंगा। देखिए इधर आउटपुट दे दिया है, इधर वोल्टेज आउटपुट दिया है बट 7 वोल्ट है, ठीक है। 7 वोल्ट दिया है। ये आईसी ये चाइल्ड पीसीबी बहुत हीट हो रहा है। ये आईसी हीट हो रहा है, ठीक है। और इधर 7 वोल्ट नहीं, इधर 12 वोल्ट आता है। तो हम काम करेंगे, क्या करेंगे, इसको डिस्चार्ज किया, डिस्चार्ज नहीं हुआ क्योंकि इस जगह में वोल्टेज नहीं था। सॉरी, थिनर को पहले लगा देते। इसका तो मेरे पास एक चाइल्ड पीसीबी है, चालू पीसीबी से खोल के रखा हूँ। इसका इंस्ट्रक्शन लिख सकते हैं, मतलब जो एक दूसरा माइक्रो कंट्रोलर या सेम नंबर का लेके इसका हम लोग कर सकते हैं। मैं सेटअप कर रहा हूँ, देख लो अगले महीने की तरफ कोशिश कर रहा हूँ। इस तरह फ्रेंड इन्वेस्ट भी बहुत होता है। पूरा कंप्यूटर से इसको कनेक्ट करके कोडिंग तक लाने के लिए हर एक कंपनी का हर एक टूल होता है। इसको रख दे रहा हूँ और दूसरा वाला लगा रहा हूँ। हर एक कंपनी का मतलब हर एक कंपनी का माइक्रो कंट्रोलर का हर एक टूल होता है, टूल लाना पड़ता है, उसमें इन्वेस्ट भी हो जाता है। और जो लोग प्रोफेशनल रिपेयर करते हैं उन लोगों के लिए तो पैसा भी उठ जाता है, लेकिन मैं तो प्रोफेशनल रिपेयर नहीं कर पाता हूँ कंपनी का काम की वजह से। फिर वीडियो एंड तक देखना और स्किप मत कर देना, ठीक। मैं इसको लगा दिया और इसका पावर दे रहा हूँ। देखो इसका फॉल्ट जल रहा है, फॉल्ट इंडिकेशन जल रहा है। अभी मैं इसको टेस्ट करवा दूंगा, रिले को ऑन करवा दूंगा। मेरा अलग से सेटअप है, इस सेटअप के चलते मैं इसका कनेक्शन दे रहा हूँ।
इसका इस जगह में नेगेटिव है, नेगेटिव लगा दिया, इस जगह में पॉजिटिव है, पॉजिटिव लगा दिया। अभी आप लोग देख पा रहे हो इस जगह में कुछ वोल्टेज नहीं है, ठीक है। अभी भी देख पाओगे इस जगह में कुछ वोल्टेज नहीं है, फॉल्ट है। अभी इसका सप्लाई दे दिया मेरे साइड से 49 वोल्ट दे दिया, रिले ऑन हो गया, 60 वोल्ट हो गया, रिले ऑन हो रहा है। देखिए आपका चार्जिंग चालू हो गया, देखिए अभी चार्जिंग हो गया। अब इंडिकेशन शो करते देख सकते हो, चार्जिंग चालू हो गया, ये पूरा सही हो गया। अभी फ्रेंड देखो, अभी जो बात है, अभी मैं इस जगह से बैटरी भी खोल दूंगा तो ये काम करेगा। तो और भी बहुत कुछ ऐसे ट्रिक है, जैसे मैं इसका सारा स्कीमेटिक बना के जब एनालिसिस किया था। देखिए इस पीसीबी में कुछ नहीं है, सिर्फ इसका पावर सप्लाई लगा है, चार्जिंग हो रहा है, ठीक है। तो चार्जिंग एम्पियर नहीं उठाएगा क्योंकि इसका ड्यूटी साइकिल के साथ इसमें एडजस्टिंग बफर है, वो सारे ट्रेनिंग में मैं बोलूँगा। अगर आप लोग ट्रेनिंग लेना चाहते हो तो मेरे से कांटेक्ट करो। डायरेक्ट आप स्कीमेटिक के लिए फ़ोन मत करो, क्योंकि डायरेक्ट स्कीमेटिक किसी को सेल नहीं करूँगा मैं। ओनली ट्रेनिंग में जो स्टूडेंट होता है उनको देता हूँ। वेल्डिंग मशीन का भी स्कीमेटिक सेम है, उसका भी स्कीमेटिक एक ही फंडा है, मैं ओनली स्टूडेंट को देता हूँ। और आई होप ये वीडियो आप लोगों को समझ में आ गया कैसे काम कर रहा है, क्या है। मिलते हैं नया वीडियो के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।